दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। मौसम आजकल हैवानियत का रूप ले चुका है। जी हाँ दोस्तों, कभी भी गर्मी हो जाती है, कभी भी बारिश और कभी भी ठंड। इस तरह की मौसम में तबीयत का बिगड़ना आम बात है, पर जब आपको ठंड लग जाती है तो खांसी आना निश्चित है। आज हम आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताने जा रहे हैं जिससे आप खांसी को रोक सकते हैं। पहला, हर एक प्रकार की खांसी के उपचार के लिए आवश्यक है कि कुछ दिनों के लिए धूम्रपान बंद कर दिया जाए। धूम्रपान से श्वास नली में जलन पैदा होती है और रोग बढ़ता है। दूसरा, खांसी या बलगम वाले रोगियों को पानी या अन्य तरल पदार्थों को गर्म करके सेवन करना चाहिए, इससे गले को आराम मिलता है। तीसरा, नींबू काटकर नमक और काली मिर्च भरकर उसे हल्का सा गर्म कर ले, उसे चूसने से खांसी में लाभ होता है। चौथा, सूखी खांसी के लिए सूखे आंवले को उसकी गुठली निकालकर हरा धनिया मिलाकर चटनी के रूप में धीरे धीरे चाटने से भी आराम मिलता है और कफ निकलने लगता है। पांचवा, सूखी खांसी में अंगूरों का किसी भी रूप में सेवन करने से फेफड़ों को शक्ति मिलती है, कफ बाहर निकलने लगता है। अंगूर आदि रसदार फल खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे एसिडिटी भी हो सकता है। छठा, सूखी खांसी में पालक का रस निकालकर उसे हल्का सा गर्म करके गरारे करने से भी लाभ होता है। सातवां, 4-5 काली मिर्च और चुटकी भर सौंठ के चूर्ण में 1 चम्मच शहद मिलाकर सुबह शाम चाटने से कफ युक्त खांसी में आराम मिलता है। आठवां, 10 ग्राम भुनी हुई फिटकरी तथा 100 ग्राम देसी खांड को बारीक पीसकर आपस में मिला ले, इससे दवाई की 14 खुराक बन जाती है। सूखी खांसी में रात को सोते समय 1 खुराक गर्म दूध से ले। नौवां, पके हुए सेब के रस से सूखी खांसी में आराम मिलता है। रस में मिश्री मिलाकर प्रातः काल पीने से पुरानी खांसी भी ठीक हो जाती है। कम से कम 10-12 दिनों तक इसका लगातार प्रयोग करना चाहिए। 10वां और आखिरी, इसके अतिरिक्त प्रतिदिन 250 ग्राम सेब का गूदा भी खाया जा सकता है। तो दोस्तों, इन नुस्खों को आजमा के आप खांसी से छुटकारा जल्द ही पा सकते हैं। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट के द्वारा अवश्य ही बताइए। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।